बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ हाफिज़ इलियास और आप देख रहे हैं हाफिज़ फार्मिंग गुरु चैनल। आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में ये हैच हमारे पास आया, आपको दिखा रहा हूँ। इसमें वाइट पॉलिश के चूज़े हैं, पफ किचन बैंटम के चूज़े हैं और माशाल्लाह वाइट सिल्क के भी चूज़े बनाना शुरू हो गए हैं। माशाल्लाह आप देख सकते हैं वाइट सिल्क का चूज़ा। तमाम चूज़े फुल एक्टिव हैं, हेल्दी हैं। नए आने वाले दोस्तों से मैं गुजारिश करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारे चैनल की हर नई आने वाली वीडियो उन तक बआसानी पहुंच सके। लोकेशन हमारी लाहौर की है। बाकी वीडियो में आप देख सकते हैं तमाम चीज़ों को। तो दोस्तों, अगर आपको आज की मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कर दीजिएगा। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।